Good morning everyone and welcome to the class. We are doing the chapter Constitution, Why and How, and now under the revised syllabus this chapter also includes Constitution as a level document. Okay, so first of all you have to understand that what do we mean by living document. Constitution is a document, and but the Constitution is not something which is static. Constitution is something which is always changing according to the circumstances and needs of the society for which they are crafted, and this is about the living document. The Constitution is though it is a document, still it is living because it can change itself, and it can be changed by the Parliament, and sometimes the state legislatures are also involved, and in this way it can be changed according to the changed circumstances. But many times we find that what happens that there are many countries in which so many times constitutions has been drafted. Like if we see the example of Soviet Union, what we find that in Soviet Union 4 constitutions were made in the total life of 74 years. USSR 74 years ke liye existence mein tha, aur in these 74 years we find that the country had 4 constitutions. The first was in 1918, then the second was in 1924, then again in 1937, 1936, and then 1977. So, इस तरह से एक कंट्री के अंदर हम देख रहे हैं कि कई बार कॉन्स्टिट्यूशन बन रहे हैं. एंड देन वी सी दैट दिस इसी रसिया में फिर से 93 में एक नया कॉन्स्टिट्यूशन फिर से बनता है, जबकि रसिया जो है वो USSR से अलग हो जाता है. तो ये जो चीज़ें हम देख रहे हैं कि कुछ ऐसे कंट्री हैं जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन बार बार बन रहे हैं, और उसी तरह वहीं पर देखते हैं कुछ ऐसे भी कंट्रीज हैं जहाँ पर एक बार जो कॉन्स्टिट्यूशन बन गया वो दैट इज़ फाइनल. लाइक आर कंट्री वी अडॉप्टेड दिस आर कॉन्स्टिट्यूशन ऑन 26th of November 1949, है ना, एंड देन इम्प्लीमेंटेशन फाइनली स्टार्टेड फ्रॉम 26 January 1950, and now we have 70 years have been passed, and what we find that the same constitution is functioning in our country, and it is providing the framework within which the government of our country operates. So we can see that there are two types of country: a country where so many times constitutions are crafted, and a country where the constitution is crafted once and it is implemented and respected even after so many years of its passing. Okay, so why this happened? Why this happened that some constitutions are some countries have to make many times constitution while others are not facing this situation? Why it is so? And so was it that our constitution makers were so far sighted and wise that they had foreseen all the changes that would take place in the future? Kya hamare jo constitution makers the constitution ko banane wale the wo itne far sighted matlab jo dur ki dekhte hai na, wo itne far sighted the, itne wise the ki unhone sara circumstances ko समझ लिया था कि क्या चीज़ किस तरह के सर्कमस्टांसेस आने वाले हैं, और उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन का प्रोविजन रखा. ऐसी तो कोई बात नहीं हो सकती है, दिस इज़ नॉट पॉसिबल फॉर एनी वाइज पर्सन कि वो फ्यूचर के सर्कमस्टांसेस को पहले से जान रहा है और उसके अकॉर्डिंगली वो उसमें प्रोविजन्स रख दें. दिस इज़ नॉट पॉसिबल, है ना. एंड वी सी दैट if we see the constitution of India, we find that we have inherited this constitution, because what we find that the basic framework of the constitution
is very much suited to our country. And the constitution makers were very far-sighted and provided for many solution for future situations also. But no constitution can provide for all eventualities. This is not possible. No document can be such that it needs no change. और इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स कि वो सारा कुछ पहले से देख करके समझ करके सारे सर्कमस्टांस को वो बता रहे हैं. इट इज़ ऑल्सो नॉट पॉसिबल. सो वॉट वी सी कि वाई द सेम कॉन्स्टिट्यूशन कंटिन्यू टू सर्व द कंट्री. इन दिस रिगार्ड वी कैन से दैट आर कॉन्स्टिट्यूशन एक्सेप्ट द नेसेसिटी ऑफ मॉडिफिकेशन अकॉर्डिंग टू चेंजिंग नीड्स ऑफ द सोसाइटी. Our constitution makers were very much aware that the circumstances will change, the context will change, and accordingly there will be need to change the constitution. And that is why our constitution makers accepted this, that there will be need of modification, and in the actual working of the constitution there has been enough flexibility of interpretation. That is also there, hai na. Flexible interpretation kiya jata hai. Political practice aur jo judicial rulings hai unhone yahi bataya hai ki maturity and flexibility in implementing the constitution there should be. Flexibility, there should be maturity in implementing the provisions of the constitution. These factors have made our constitution a living document because of these, hai na. Our constitution is not something which is closed and a static rule book. It is a living document because there is provision to change the constitution according to the changed circumstance. Okay, and now we will see that in any society, those people who are responsible for drafting the constitution at a particular time would face one common challenge. The challenge is the provisions of the constitution would naturally reflect efforts to tackle the problems that the society is facing at the time of making of the constitution. है ना, जिस समय constitution बन रहा है उस समय constitution के बनने के समय में जो constitution को बनाने वाले लोग हैं वो किस तरह के problems को face कर रहे हैं और कैसे उसको टैकल कर रहे हैं. दीज आर इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ टू बी एबल टू रिस्पॉन्ड टू द चैलेंजेस दैट मे अराइज इन द फ्यूचर. जो फ्यूचर में चैलेंजेस अराइज हो सकता है उसका भी उनको रिस्पॉन्ड करना होगा कि कैसे उसकी तैयारी करके हम रखें, है ना. सो द कॉन्स्टिट्यूशन विल ऑलवेज हैव समथिंग दैट इज़ कंटेम्प्ररी एंड समथिंग दैट हैज़ अ मोर ड्यूरेबल इम्पॉर्टेंस. कंटेम्प्ररी मतलब जो सिर्फ अभी के लिए हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है, और ड्यूरेबल इम्पॉर्टेंस मतलब आगे के लिए भी, है ना. तो ये जो है दिस इज डिसाइडेड बाय द मेकर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. एंड व्हाट वी फाइंड दैट द कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट अ फ्रोजन एंड अनअल्टरेबल डॉक्यूमेंट. इट्स नॉट कि एक बार वो बन गया तो बस अब बन गया, अब उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते. अगर ऐसा होगा तो कॉन्स्टिट्यूशन एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे, है ना. इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने का भी प्रोविज़न कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही होना चाहिए. और इसमें दूसरी चीज़ है, मान लो अभी तो हमने एक ये देखा कि दिस अगर कॉन्स्टिट्यूशन में बदलने का प्रोविज़न नहीं है तो वो कॉन्स्टिट्यूशन पूरी की पूरी ही बदल जाएगी. मतलब अगर कॉन्स्टिट्यूशन को हम मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं तो ये कंडीशन हो सकता है कि पूरी की पूरी कॉन्स्टिट्यूशन को ही ख़त्म करना पड़ जाए और एक नया कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने की बात हो जाए. और मान लो कि ऐसी हालत है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ईजिली कभी भी चेंज की जा सकती है, बिल्कुल ही जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो रखी गई है कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी पार्ट को अमेंड करने के लिए. तो ऐसे में क्या होगा, फिर से हम देखेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन को जो अमेंडमेंट इतने ज़्यादा कर दिए जाएंगे कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो अपना बेसिक फॉर्म ही उसका चेंज हो जाए, है ना. तो कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स होने चाहिए जिनको कि आसानी से बदला नहीं जा सकता, है ना. तो इस तरह से दो तरह के कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं और इनको हम कहते हैं फ्लेक्सिबल एंड
फ्लेक्सिबल किया हुआ, जो भी सर्कमस्टेंस चेंज हुई उसके अकॉर्डिंगली कॉन्स्टिट्यूशन को आराम से बदल दिया गया, और फ्लेक्सिबल हाँ दैट इज फ्लेक्सिबल कि आराम से बदल दिया गया, और रिजिड हो जाना मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन को बदलना लगभग असंभव है। तो हमारे कंट्री में क्या किया हमने, हमने इन दोनों के ही बीच का रास्ता निकाला, ठीक है। कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जिनमें बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन फ्लेक्सिबल है, यानी कि उसमें कभी भी कैसे भी चेंजेस लाए जा सकते हैं। कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जिनमें कुछ रिजिडिटी के भी एलिमेंट हैं, है ना। और तीसरे ऐसा है जो कि जिसमें कि ऐसे बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन के इन्वॉल्व है कि हम उसको पूरा का पूरा नहीं बदल सकते हैं। तो इसमें कौन पार्टिसिपेट करते हैं, जो जैसे स्टेट लेवल के जो एक्टर्स हैं वो सारे इसमें इंक्लूडेड होते हैं, है ना। तो इस तरह से कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स जो हैं वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने अमेंडमेंट का प्रोविज़न किया, और इट इज़ डन बाय आर्टिकल 368। सो आर्टिकल 368 मेक्स प्रोविजन फॉर अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन। इट सेज दैट पार्लियामेंट मे इन एक्सरसाइज ऑफ इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट पावर अमेंड बाय वे ऑफ एडिशन वेरिएशन और रिपील एनी प्रोविजन ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन इन अकॉर्डेंस विद द प्रोसीजर लेड डाउन इन दिस आर्टिकल, है ना। इस आर्टिकल में प्रोसेस दिया गया है, उस प्रोसेस को उस प्रोसीजर को अपनाते हुए पार्लियामेंट को ये राइट है कि वो किसी भी तरह से कॉन्स्टिट्यूशन में कोई नया प्रोविज़न ऐड कर सकता है, जो है प्रोविज़न उसमें कुछ चेंजेस ला सकता है, या किसी एक प्रोविज़न को पूरी तरह से ख़त्म कर सकता है। दिस इज़ द पावर ऑफ द पार्लियामेंट एंड दिस इज कॉल्ड द कॉन्स्टिट्यूएंट पावर ऑफ द पार्लियामेंट। कॉन्स्टिट्यूएंट पावर क्या हुआ, जब पार्लियामेंट का वो पावर जिसके अंदर पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूशन में चेंजेस ला सकती है ना। एंड हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स ने अमेंडमेंट का जो प्रोसेस अपनाया वो एक मिक्स है, इट्स राइट बैलेंस बिटवीन बीइंग रिजिड एंड बीइंग फ्लेक्सिबल एज आई टोल्ड यू जस्ट नाउ, है ना। दोनों के बीच का रास्ता जो है वो हमने अडॉप्ट किया, and the makers of the constitution were aware that there may be some faults or mistake in the constitution, hai na, and the constitution could not be totally free of error, it is not possible. So whenever such mistakes would come to light, they wanted the constitution to be easily amended, hai na, and then to be able to get rid of these mistakes. Then there were some provisions in the constitution that were of temporary nature, and it was decided that these could be altered later on once the new parliament was elected. Jaise new parliament elect hogi inko alter kar diya jayega. You see, but at the same time the constitution was framing a federal polity. We have federalism under which there are the government at the two levels, and there is division of power between these two levels of government by the constitution. So we see that the rights and powers of the state could not be changed without the consent of the states, you know. Some other features which are very much important to the spirit of the constitution, that the constitution makers were they did not want them to be changed. Usme badlav nahi aana chahiye, jaise federal के जो प्रोविज़न है उसमें बदलाव नहीं आना चाहिए। उसी तरह से जैसे हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं, इस तरह की बहुत सारी बेसिक चीज़ें, इसीलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसे प्रोविज़न जिनको चेंज करने के लिए रिजिड वाला पूरा प्रोसेस आ जाता है ना। सो वी कैन सी
कि देर आर थ्री टाइप्स ऑफ दिस प्रोसेस ऑफ अमेंडमेंट. सो द फर्स्ट अमेंडमेंट प्रोसेस में क्या होता है, हाउ टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन. थ्री डेज आर देयर, ठीक है. पहला क्या कहता है दैट द फर्स्ट थिंग इज सिमिलर टू ऑर्डिनरी लॉ, है ना. अब ऑर्डिनरी लॉ कैसे बनता है, हमें यू नो ऑर्डिनरी लॉ कैसे बनता है, सिमिलर टू ऑर्डिनरी लॉ इन विच द बिल इज पास्ड बाई बोथ द हाउसेज सिंपल मेजोरिटी ऑफ द पार्लियामेंट, है ना. सो वॉट इज रिक्वायर्ड, सिंपल मेजोरिटी इन द पार्लियामेंट. कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जिनमें हम ऐसे ही चेंजेस ला सकते हैं जैसे सिंपल लॉ बनते हैं, ऑर्डिनरी लॉ जैसे बनते हैं, है ना, दोनों हाउस के सिर्फ सिंपल मेजोरिटी से. दूसरा चीज जो है, दूसरी जो प्रोसेस है वो क्या है, स्पेशल मेजोरिटी इन पार्लियामेंट इन बोथ हाउसेस सेपरेटली. ओके, सो दिस इज स्पेशल मेजोरिटी. Special majority in both the houses of parliament. दोनों हाउस से स्पेशल मेजोरिटी से इसको पास होना होगा. और तीसरी चीज़ जो है, तीसरा जो तरीका है वो ये देख रहे हैं कि स्पेशल मेजोरिटी प्लस लेजिस्लेचर्स ऑफ हाफ द स्टेट, है ना. स्पेशल मेजॉरिटी प्लस लेजिस्लेचर ऑफ हाफ द स्टेट. ठीक है, तो इस तरह से तीन तरीके हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बताए गए हैं. और ये भी बताया गया है कि किन प्रोविजंस को हमें सिंपल मेजोरिटी से हम पास कर सकते हैं, किन के लिए हमें स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, और किन के लिए हमें जो राज्यों की विधानसभा है उनके आधी से अगर एक अधिक
हाँ कह देता है तो वो पास हो जाएगा, ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर के मेजोरिटी से काम होता है ना। अब हम ये भी देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे कई सारे आर्टिकल हैं जो बताते हैं कि दीज आर्टिकल्स कैन बी अमेंडेड बाय अ सिंपल लॉ ऑफ पार्लियामेंट, मीन्स वही पहला वाला सिमिलर टू ऑर्डिनरी। ऐसे बहुत सारे प्रोविजंस हैं जिनमें अगर चेंजेस लाना है तो पार्लियामेंट में है, जो पार्लियामेंट के दोनों हाउस से उस तरह के चेंज का जो भी ड्राफ्टिंग होगी उसको मान लो दोनों हाउस से वो सिंपल मेजोरिटी से पास हो गया तो फिर वही प्रेसिडेंट के पास सिग्नेचर के लिए हो जाता है। अगर प्रेसिडेंट सिग्नेचर कर दिया तो वो अमेंडमेंट इफेक्टिव हो जाता है ना। तो कुछ ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पर कि स्पेशल प्रोसीजर नहीं अडॉप्ट किया गया बल्कि सिंपल मेजोरिटी से ही होता है। अब दूसरा जो हमने देखा था उसमें कहा क्या था, उसमें यह देखा था कि कुछ ऐसे लॉज हैं जिनमें स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, है ना, जिनमें कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जिनमें अगर चेंज हम लाना चाहते हैं तो स्पेशल मेजोरिटी चाहिए। सो द प्रोविजंस विच कैन बी अमेंडेड बाय सिंपल ऑर्डिनरी लॉ मेकिंग प्रोसेस अपार्ट फ्रॉम दोज प्रोविजंस, ऑल द प्रोविजंस कैन बी अमेंडेड इन आर्टिकल 3 कैन बी अमेंडेड बाई द प्रोसेस विच इज़ गिवन इन आर्टिकल 368 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। एंड एक्चुअली टू मेथड्स ऑफ अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन इज रिटन इन आर्टिकल 368 एंड वन मेथड इज दैट अमेंडमेंट कैन बी मेड बाई स्पेशल मेजोरिटी ऑफ द टू हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट सेपरेटली, दोनों हाउस जो है वो सेपरेटली अपना वोटिंग करें, अगर उसको स्पेशल मेजोरिटी मिल जाती तभी वो पास हो जाएगा, हो पाएगा, ठीक है। एंड अदर मेथड इज मोर डिफिकल्ट, इसमें क्या कहता है कि दोनों हाउस से स्पेशल मेजोरिटी से पास होने के बाद उसको क्या होना होगा, उसको पार्लियामेंट के कंसेंट के लिए दोनों हाउस से पास टू थर्ड मेजोरिटी से पास होने के बाद क्या होगा कि जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज हैं उनके पास भेजा जाएगा, और अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के टोटल नंबर में से 51% उसको पास कर देते हैं तो वही तभी वो लॉ पास माना जाएगा। तो 58% 51% से हम क्या मीन करते हैं, अगर अभी हम देखें तो इंडिया में 28 स्टेट्स हैं तो कितने स्टेट्स कहेंगे कि हाँ इसको पास कर देंगे तो वही पास हो जाएगा, दैट इज 51% ऑफ 28, है ना। तो इसमें हम देखेंगे इसको इतना कंबरसम बनाने की जरूरत नहीं है, इसको हम एक और है 51% या फिर हाफ इंटू 28 प्लस वन तो कितना रहेगा, दो से ये 14 टाइम्स में कर लिया 14 प्लस वन 15, तो कम से कम जो 15 स्टेट हैं अगर उनकी लेजिस्लेटिव असेंबली इसको पास कर देगी तभी उसको पास माना जाए। और कुछ इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं अबाउट आर प्रोसेस ऑफ अमेंडमेंट, द फर्स्ट थिंग इज दैट एवरीथिंग इज नो द प्रोविजन टू द ड्राफ्ट टू चेंज द कॉन्स्टिट्यूशन इज इनिशिएटेड ओनली इन द पार्लियामेंट, पार्लियामेंट के बाहर कहीं भी इनिशिएट नहीं किया जा सकता। स्टेट लेजिस्लेचर कैन नॉट इनिशिएट एनी प्रोविजन फॉर एनी ड्राफ्ट फॉर चेंजिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, इनिशिएट नहीं कर सकता, इनिशिएट इट कैन बी ओनली इनिशिएटेड बाय द पार्लियामेंट, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज हम देखते हैं कि जब पास हो जाती है पार्लियामेंट में, और अगर स्टेट लेजिस्लेचर की बात है तो स्टेट लेजिस्लेचर से भी पास हो जाती है, उसके बाद या पहले कहीं पर भी रेफरेंडम का कोई भी जो मेंशन है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। जो भी अमेंडमेंट्स होते हैं उसके लिए ये नहीं ज़रूरी होता है कि रेफरेंडम कराया जाए, जैसे कई सारे कंट्रीज ऐसे हैं जहाँ पर रेफरेंडम के प्रोसेस को अडॉप्ट किया गया है ना, और हमारे यहाँ ये नहीं है। एक हमारा अमेंडमेंट बिल था और इस बिल में क्या कहा गया था कि ऑल अदर बिल्स गोज टू द प्रेसिडेंट फॉर हिज असेंट, है ना, बट इन दिस केस द प्रेसिडेंट हैज नो पावर टू सेंड इट बैक फॉर रिकंसीडरेशन, रिकंसीडरेशन के लिए वो बैक नहीं कर सकता है। ये हमने कहा था कि ये चीज़ें जो क्लियर हुई थी वो 44th अमेंडमेंट के बाद क्लियर हुई थी, तो एम्बिग्यूटी जो है वो हमारे मेन जो प्रोविजंस है उसमें बने हुए हैं।
तो ये जो डिटेल्स है वो बता रहा है कि किस तरह से जो कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट का प्रोसेस है वो रिजिड भी है और कॉम्प्लिकेटेड भी है और साथ ही साथ फ्लेक्सिबल भी है. इट्स अ मिक्स ऑफ बोथ रिजिडिटी एंड फ्लेक्सिबिलिटी, है ना. एंड ओनली इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल आर एम्पावर्ड टू कंसिडर एंड टेक फाइनल डिसीजन ऑन द क्वेश्चन ऑफ अमेंडमेंट बिकॉज द मेम्बर्स ऑफ द पार्लियामेंट द मेम्बर्स ऑफ द लोकसभा आर द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल दे आर यूजिंग आर पावर ऑन देयर बिहाफ तो दैट शुड बी स्टॉप्ड, है ना. एंड नाउ वी सी दिस स्पेशल मेजोरिटी, इसको हम लोग सेपरेटली करेंगे, ठीक है. So we see that there are provisions in which if we want to change it, there is need of a special majority, and all business of the legislature require that a motion or resolution or bill should get the support of a simple majority of the members, है ना. जो भी वोट कर रहे हैं उनका सिंपल मेजोरिटी ही चाहिए होता है ज़्यादातर केसेस में. जब हम देखते हैं कि जो लेजिस्लेचर है वो अपना बिजनेस कर रही होती है, अपना काम कर रही होती है, कोई भी मोशन आता है, रिजोल्यूशन आता है, बिल आता है, तो वो तभी पास माना जाएगा जबकि उसको आधे से एक अधिक उसको पास कर देता है, है ना. अब इसमें अगर एक आपको सिचुएशन सोचना है, लाइक जब वोटिंग हो रही थी किसी बिल पे, तो उस समय जो मेंबर्स प्रेजेंट थे वो कितने थे, मान लीजिए 247 थे, ठीक है. तो यहाँ पर हम किसको कंसिडर करते हैं, टोटल मेंबरशिप को या प्रेजेंट एंड वोटिंग. टोटल बहुत ज़्यादा हो सकता है, हो सकता है जो प्रेजेंट है और जो वोटिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका नंबर कम हो, है ना. तो ऐसे में फिर वो सही से नहीं होगा. तो इसलिए ये आप समझिए, इस तरह के एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा कि 247 मेंबर्स जो हैं वो हाउस में है, है ना. एंड ऑल ऑफ देम पार्टिसिपेटेड इन द वोटिंग ऑन द बिल. इसको हम कहेंगे क्या, this 247 is there are three types of MPs. एक तो हो गया जो प्रेजेंट भी और वोटिंग भी कर रहे हैं, ठीक है. अब सपोज करो तीन ऐसे मेंबर्स हैं जो प्रेजेंट हैं, प्रेजेंट बट नॉट वोटिंग. और इसके अलावा 150 ऐसे मेंबर्स हैं हु हैव नेवर पार्टिसिपेटेड इन द इलेक्शन. Never participated in the voting. Never is actually lekin neither, hai na. Neither present, they are not present and they are not participating in the voting. तो तीन तरह के ये categorize हम उसको कर सकते हैं, ठीक है. अब हम जो कह रहे हैं 247 members, they are present in the house and all of them participated in the voting on the bill. Now bill जो है अगर pass होना है तो bill को pass होने के लिए suppose इसमें हमारे कितने total members से कर से अगर हम देखें तो कितना हो रहा है, टू फिफ्टी प्लस वन फिफ्टी, कितना हुआ 250 प्लस 150 250 350 400. तो 400 total members एक है house की,
लेकिन उसमें से 247 ही प्रेजेंट है और वोटिंग कर रहे हैं, 3 लोग प्रेजेंट है पर वोटिंग नहीं कर रहे और 150 लोग एबसेंट है, ठीक है। तो अब वोट उसको पास होने के लिए क्या चाहिए, कितना वोट चाहिए, 400 का 51% या 247 का 51%। दिस वन वी डोंट नीड, दिस वन टोटल मेंबरशिप का 51% हमें नहीं चाहिए, बल्कि जिन लोगों ने वोट प्रेजेंट है जो जिन्होंने वोटिंग में पार्टिसिपेट किया है उनका ही 51% का रिक्वायरमेंट होता है। सो दिस इज ऑल फॉर टुडे।